Okay, so today we are starting MOSFET. Okay, so whatever questions came in JFET in exams, okay, we have already solved. Okay, so I'm planning to start op-amp response tomorrow onwards. Okay, so aaj MOSFET ko khatam kar dete hain. MOSFETs mein questions zyada aate nahi hai, theory hai puri. Okay, so usko dekh lete hain kaise hai MOSFET. So MOSFET ki full form kya hai? Metal oxide semiconductor field effect transistor. Okay. So MOSFET is basically metal oxide semiconductor field effect transistor. Transistor. So this is same like JFET, okay, based on the effect of field. Okay, so in MOSFET we'll discuss two type of MOSFETs. Okay, so one is depletion type MOSFET. And the second one is enhancement type MOSFET. Okay, so there is a difference, okay, based on sign of gate voltage and working of these two MOSFETs. Okay, so first we'll see what is your depletion type MOSFET. Okay, so first of all we see construction. Okay, what is construction, how MOSFET is different than JFET. So put the heading construction. So if we draw the construction of MOSFET, okay, in MOSFET we have a silicon substrate. This is the p type of silicon substrate. Okay, so this is my substrate SS, silicon substrate. Okay, so this is p type. So in this p type of substrate there are n regions. Okay, there are regions which are doped by n type of impurities. These regions are called n type regions. So this is the n type region. Okay, and between these two n type region we have one n channel. This is also doped by n type of material. Dikh raha hai na, likha hua dikh raha hai? Yes sir. Okay, and top of this substrate, okay, there are very thin silicon dioxide layer. Okay, so say this is my silicon dioxide layer. Okay, here also I have silicon dioxide layer. So this is silicon dioxide layer, metal oxide silicon dioxide layer. Okay, n channel par hi hai silicon dioxide. Ha, iske upar hi hai, n channel ke upar hi hai. Theek hai, khali ye region mein humne thoda gap choda hai. Ye jo n regions hai yahan pe gap choda hai, in pe humko ohmic contacts lagane hai. So this is silicon dioxide layer and iska thickness jo hota hai wo bahut kam hota hai. Thickness hota hai around 10 angstrom. तभी फील्ड काम करेगा. ओके सर, हाँ, ये नेटवर्क की वजह से आपने जो इसका मतलब शुरू से बोला एक बार फिर से यू कैन जस्ट समराइज. ओके, सो यहाँ पर हमारे पास एक पी टाइप ऑफ सबस्ट्रेट है. ओके, और इस पी टाइप ऑफ सबस्ट्रेट में हमारे पास एक दो एन रीजन है. ओके, एंड और ये जो एन रीजन है दैट विल एक्ट एज ohmic contacts. Okay, so this is my drain. Okay, similarly this is my source. Okay, so isme this ohmic contact, this n region is connected by metal contact. Okay, or this is ohmic contact or metal contact, you can say metal contact. So what is different between these two ends?
दोनों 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 एन, एन दोनों सेम एन रीजन है, अच्छा, और बीच का रीजन भी एन ही है, बीच का रीजन भी एन ही है, ठीक है. एंड अच्छा, टॉप ऑफ दिस एन रीजन, ओके, हियर वी हैव वन मोर मेटल कॉन्टेक्ट. ओके, सो इस मेटल कॉन्टेक्ट को बोलते हैं गेट. ओके, सो हमारे पास इसमें चार चार इलेक्ट्रोड्स हैं, चार है टर्मिनल्स हैं. ओके, तो ड्रेन, गेट, सोर्स और ये सबस्ट्रेट. ओके, एंड समटाइम्स दिस सबस्ट्रेट इज इंटरनली कनेक्टेड टू द सोर्स. ओके, सो देन व्हेन वी शो द सिंबल ऑफ दिस मॉस्फेट, ओके, सो वी कैन शो दिस सिंबल बाय फोर टर्मिनल एंड एज वेल एज वी कैन शो इट बाय थ्री. इफ इट इज इंटरनली कनेक्टेड वी कैन शो इट बाय थ्री टर्मिनल्स. ओके, नाउ इसका वर्किंग क्या है. नाउ सपोज यू आर इनिशियली यू आर कीपिंग वीजीएस जीरो. ओके, सो इफ यू आर कीपिंग वीजीएस जीरो दैट मीन्स आई हैव टू ग्राउंड दिस वीजी गेट. ओके, एंड इफ आई अप्लाई वोल्टेज VDD to this drain, same like we are doing in our JFET. Okay, so if I am applying VDD, okay, so this because of this VDD, there will be a reverse bias here. Okay, in this between P and N. So now what will happen? Again, current will flow ID. जैसे हमेशा फ्लो होता है, because I am applying here plus to this N. Okay, so now what will happen? The electron will move from this n channel, so this electron will move from सर source to drain. हाँ, ये VDD और D में रिवर्स बायस्ड होगा ये आप बोलना चाह रहे थे? भी मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, आपने इस पे कॉन्टेक्ट पे लगा दिया, अभी चैनल है यस सर, जैसे हमारे उसमें करते हैं, जैसे ही मैंने इस पे लगा दिया वोल्टेज तो चार्ज इलेक्ट्रॉन फ्लो हो गया ऊपर की तरफ, यस यहाँ बैटरी है तो ठीक है, तो सेम यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन फ्लो हो गया. ये एक मेटल कॉन्टेक्ट है, ये एन रीजन है, इसको भूल जाओ अभी. ये तो खाली क्या कर रहा है, रिवर्स बायस लगा रहा है. ये तो यस सर, पी एन पी में रिवर्स बायस है, बट ये तो चैनल यस है. सर, यस सर, यस ओके, सर, सो व्हेन आई अप्लाइंग वोल्टेज व्हाट विल हैपन, माय आई विल गेट कसम करंट. ओके, सो व्हेन आई एम इंक्रीजिंग, व्हेन आई एम इंक्रीजिंग माय VDS, ओके, व्हेन आई एम इंक्रीजिंग माय VDS क्या होगा, आई विल गेट सम आई डी, जैसे हमको JFET में मिल रहा था आई डी, एंड दिस आई विल गेट करंट एंड दिस करंट विल गेट सेचुरेट. ओके, VGS जीरो. ओके, एंड दिस विल बी व्हाट, दिस विल बी आई डी ड्रॉन टू सोर्स सेचुरेशन करंट. ओके, तो जैसे जैसे मैं VDD बढ़ाता जाऊंगा, पहले तो करंट फ्लो होगा, बाद में क्या होगा, ये जंक्शन क्या है, रिवर्स बायस है, पीएन जंक्शन रिवर्स बायस है, तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये जो चैनल है यहाँ से थिन होता जाएगा, यहां से ब्लॉक होता जाएगा, ब्लॉक होता जाएगा. तो एक वोल्टेज जिसको बोलते हैं पिंच ऑफ वोल्टेज. ओके, पिंच ऑफ वोल्टेज पे ये चैनल इस रीजन से ब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि यहां पर हम लगा रहे हैं रिवर्स बायस. ओके, तो यहां से ब्लॉक हो जाएगा, यहां से थिन होता जाएगा, एंड पर्टिकुलर वोल्टेज ऑफ वीपी दिस विल गेट ब्लॉक. ओके, तो जैसे जैसे हम लोग अगर वीपी से कम लगा रहे हैं वोल्टेज, जैसे जैसे हम बढ़ा रहे हैं, तो क्या होगा, करंट करंट बढ़ेगा एंड इट विल गेट सेचुरेट लाइक इट हैपन इन द केस ऑफ योर JFET. ओके, नाउ अगेन इफ वी अप्लाई गेट वोल्टेज. ओके, सो गेट सर वोल्टेज सैचुरेशन क्यों आएगा, मतलब थिकनेस कहाँ पे आएगा सर ये इधर भी जैसे JFET में कैसे आया था, सैचुरेशन कैसे आया था, जब वीडियोस बढ़ाते सर, बढ़ाते उसमें दोनों एन का वो बढ़ने लगा था? उसमें भी तो चैनल का विड्थ कम हो रहा था, यस सर, यस चैनल सर, का विड्थ कम होता जाएगा. ठीक है, तो आई अच्छा तो अच्छा तो आई तो हाई करंट डेंसिटी करंट तो फ्लो करेगा, हाई डेंसिटी करंट फ्लो करेगा, बट सैचुरेट हो यस गई. सर, ओके, सो नाउ ओके नाउ अप्लाइंग अगेन वीजी, आई नाउ अप्लाई माइनस वोल्टेज हियर. ओके, इफ आई गिव माइनस टू जी व्हाट विल हैपन, अगेन आई विल गेट करंट, बट दिस करंट विल गेट सैचुरेट नाउ अर्लियर. सो से दिस इज वीजीएस -1 वोल्ट, सपोज माय वीजीएस इज नाउ 6 वोल्ट, सो -2 वोल्ट, VGS -3 वोल्ट, VGS -4 वोल्ट, -5 वोल्ट और 6 वोल्ट में एकदम जीरो हो जाएगा. ओके, आई एम ड्रॉइंग हियर बट इट इज जीरो, सो VGS -6 वोल्ट में एकदम जीरो हो जाएगा. ओके, करंट हो जाएगा. सो नाउ इफ आई ड्रॉ ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके,
इफ आई ड्रॉ ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, सो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे ड्रॉ करेंगे? सो इफ आई ड्रॉ ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके, नाउ वन मोर थिंग, ओके, सो दिस इज माय VGS and this is zero and this is ID. Okay, so when VGS is zero, I am getting same current IDSS. Okay, ID, yes sir, SS. Okay, and when VGF is equal to pinch off voltage, okay, I'll get zero current. Now question is, when I am applying negative, okay, sir, VGS negative कैसे है sir? ग्राउंड सोर्स तो जीरो पे है. हाँ, अब देखो यहाँ पे ये तो एन है, ठीक है, यस सर, ये तो एन है और ये क्या है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, इंसुलेटर है. सो व्हेनेवर यू, दिस इज सिलिकॉन डाइऑक्साइड, व्हेनेवर यू अप्लाई वोल्टेज टू ए डाइलेक्ट्रिक, क्या होता है, डाइलेक्ट्रिक पे वोल्टेज लगाते तो क्या होता है, व्हेन यू अप्लाई वोल्टेज चार्ज फ्लो होता है दोनों में, पोलराइजेशन होता है, ओके, पोलराइजेशन होता है, तो क्या होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, प्लस, यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस, ओके, सो व्हाट विल डू, व्हाट दिस माइनस विल डू, ओके, सो व्हेन आई अप्लाई, इसको मिटा दो, यस सर, सो नाउ आई एम अप्लाइंग माइनस वोल्टेज, ओके. So when I applying minus voltage, okay, this is my N region here, okay, this is my N here, and this is, here is a P region. So when I am applying minus, here electrons are flowing, okay. So because of this minus, what will happen? This electron will get repel. क्योंकि यहाँ पे भी क्या हो रहा है? आपके electron flow हो रहे हैं channel में electron flow हो रहे हैं. ओके, और व्हेन यू आर अप्लाइंग वोल्टेज, ओके, तो सरफेस पे क्या है, सरफेस पे माइनस है, सो बिकॉज ऑफ दिस माइनस, ओके, यू आर अप्लाइंग गेट, यहाँ पे माइनस आ रहा है तो यहाँ पे भी माइनस आ रहा है, व्हेन यू अप्लाइंग माइनस, दिस इलेक्ट्रॉन आर गेट रिपेल, प्लस व्हाट विल हैपन इन दिस पी टाइप मटेरियल, दिस इज लाइटली डोप पी टाइप मटेरियल, सो इसमें होल्स भी हैं, हियर वी हैव होल्स आल्सो, सो व्हाट विल हैपन, दिस होल्स विल गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड द गेट, ओके, this holes will attracted toward the gate, aur yahan pe electron repel ho rahe hain, so what will happen, these holes and electron, they will get recombined, this electron and hole, decombination will take place, okay, so because of this recombination, what will happen, the carrier density, free carrier density in this n type of region will decrease, okay, so now your current will decrease, that means your resistance is increasing, so your current will decrease, that's why when you apply gate voltage, okay, VGS, you are getting this much current, now you are applying VGS, you are increasing the VGS and your current is decreasing, because when you apply this minus, okay, because of this insulation effect, okay, your electron will get repelled, holes from the P region will attract towards the gate, and in this region, there will be recombination. Of between electron and hole, okay, and this will reduce the free carrier charge density. So what will happen? Your current will decrease. Okay. Now here also Shockley equation is applicable. Okay. So what is Shockley equation? Sir, depletion layer नहीं बनेगा sir. तो वही तो बताया ना यहाँ पे depletion, ये switches को depletion तो बोलते हैं. चार्ज डिप्लेशन मतलब चार्ज डिप्लीटेड हो गया, यस सर, यस सर, ओके, चार्ज गॉट डिप्लीटेड, ओके, सो शॉकले इक्वेशन, ओके, दो जगह डिप्लेशन लेयर बनेगा, एक तो डाइलेक्ट्रिक्स में, एक एनपी के बीच में, भी ये जो डिप्लीशन का मतलब क्या होता है, कहीं पे चार्ज कम हो जाना, कहीं पे इकट्ठा हो जाना, ठीक है, सो नाउ यहाँ पे यहाँ माइनस आ गया, तो माइनस क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को रिपेल कर रहा है, यस, ठीक है, तो ये चार्ज एक तरह डिप्लीट हो रहा है ना, एक तरह से डिप्लीट हो रहा है, और यहाँ से होल को खींच रहा है, यहाँ रिकम्बिनेशन हो रहा है, ओके, सो दिस इज कॉल्ड योर डिप्लेशन मॉस्फेट, ओके, तो दिस रीजन यहाँ पर आपका VGS नेगेटिव है, इसको बोलते हैं डिप्लीशन रीजन, यहाँ पे डिप्लीशन रीजन मतलब क्या है, VGS आपका गेट वोल्टेज आपका नेगेटिव है,
तो उसको बोलते हैं डिप्लीशन रीजन. ओके बट हियर स्लाइटली द वर्किंग मैकेनिज्म स्लाइटली डिफरेंट देन योर JFET. ओके नाउ व्हाट विल हैपन अगर मैं यहाँ पे प्लस लगा दूं, अगर मैं गेट पे प्लस लगा दूं तब क्या होगा? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? इफ आई एम अप्लाइंग प्लस. ओके सो इफ आई एम अप्लाइंग प्लस हियर, this is my p region, this is n region, and here we have dielectric. Okay, so now if I'm applying plus here, okay, so what will happen here? Minus will come here, plus will come at the interface. Okay, so ab kya hoga? So this plus will attract electron. Okay, pehle kya ho raha tha? When I'm applying, पहले क्या कर रहा था? ये होल्स को अटैक कर रहा था. अभी क्या करेगा? यहां से जो इलेक्ट्रॉन है पी टाइप रीजन से, उन पी टाइप इलेक्ट्रॉन को ये अटैक करेगा, प्लस ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको भी इस साइड में अटैक करेगा. तो ये जो साइड का रीजन है, एक तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन आर कमिंग फ्रॉम पी टू एन, सो बिकॉज ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन्स आर कमिंग विथ वेलोसिटी दे विल इंपैक्ट दिस एन रीजन, और यहाँ पे वो बॉन्ड को तोड़ेंगे. एंड सर इसमें आपने प्लस किया तो प्लस के साइड में एन आ गया, फिर पॉजिटिव आ गया. हाँ तो प्लस के पास पॉजिटिव, तो ये प्लस आ गया तो प्लस क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को पुल करेगा अपनी साइड में, पुल करेगा. यस सर. तो साइड में जो चैनल था वो चैनल और स्ट्रांग हो जाएगा. पहले ये फुल चैनल है, अब क्या, ये इलेक्ट्रॉन एक तरफ कंसंट्रेट हो रहे हैं. यस सर. ठीक है, तो जो इसके क्लोज में जो रीजन है वो बहुत ज्यादा कनेक्टिंग हो जाएगा. समझ लो कि दो पाथ हैं, एक पाथ तो ये वाला पाथ है और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पुल हो गया, ये दूसरा पाथ है. तो करंट किसको किस तरह फॉलो करेगा? जहाँ पे ज्यादा ज्यादा कनेक्टिविटी है. ओके सो दिस इज द वन रीजन. एंड सेकंड व्हाट विल हैपन, दिस इलेक्ट्रॉन विल कम एंड दे विल इंपैक्ट इन दिस रीजन. तो इनके इंपैक्ट से क्या होगा, यहाँ पर और भी इलेक्ट्रॉन होल प्रोड्यूस होंगे. ओके सो द फ्री कैरियर चार्ज डेंसिटी विल इंक्रीज. So what will happen? The current will increase now, okay? And current will increase very sharp. So if I apply gate voltage greater than zero, say VGS equal to 1 volt, okay? So when you're applying plus voltage, okay, the current will increase very fast. यहाँ पे तो current धीरे धीरे कम हो रहा है, पर यहाँ पर क्या है, current will increase very fast, okay? So you cannot apply very high voltages. So if I apply this one plus voltage, my current will increase. यहां तक आ जाएगा. Okay. So this region, इसको बोलते हैं enhancement region. This region is called enhancement region. Okay. तो आपका जो depletion type of MOSFET है, this is called depletion D MOSFET. Okay. इसके दो मोड होते हैं, एक तो होता है डिप्लेशन मोड एंड एक एनहांसमेंट मोड. ये दोनों मोड में काम करता है. ठीक है, क्लियर है ये? यस सर. ओके नाउ वन मोर थिंग, आई नो शॉकले इक्वेशन, सो माय आईडी इज इक्वल टू आईडी एसएस 1 माइनस वीजीएस अपॉन वीपी स्क्वायर. ओके वो इस ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए भी एप्लीकेबल है. ओके सो सपोज आई वांट, आई एम अप्लाइंग VGS इक्वल टू VP बाय 2. ओके सो आई विल गेट सम करंट हियर IDSS बाय 4. इफ दिस इज 2, ओके आई विल गेट सम करंट IDSS बाय 4. अगर ये 6, सपोज ये करंट मेरी 8 मिली एम्पियर है. ओके सो दिस इज 6 और 7, 6, तो ऐसा करके जहां पे भी ये IDSS बाय 4 होगा 2 मिली एम्पियर होगा. ओके जहां पे भी ये 2 मिली एम्पियर होगा, दिस विल मैच. ओके सो दिस इक्वेशन इज एप्लीकेबल फॉर दिस ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक आल्सो. दिस इज योर डिप्लेशन टाइप ऑफ MOSFET. ये क्लियर है? तो फिर आगे चले हम. ओके तो ये लास्ट पॉइंट थोड़ा सा एक बार कर दे. वो कल ही तो जो किया था हम लोगों ने, इस इक्वेशन में अगर ID इक्वल टू IDSS बाय 2 है, 1 माइनस VGS अपॉन VP स्क्वायर,
तो इसको सॉल्व करोगे तो वीजी का वैल्यू कितना आएगा, वीजीएस का वैल्यू कितना आएगा, ओके कितना आएगा, और यहाँ पर आईडीएसएस नीचे दिख रहा है, नहीं दिख रहा, आईडीएसएस बाय 4 कर दो, ओके तब वीजी, तब वीजीएस का वैल्यू कितना आएगा, तो अगर 2 करेंगे तो वीजीएस का वैल्यू आएगा 0.3 वीपी, ऐसे ही अगर आईडीएस 4 कर देंगे तो वीजीएस आएगा वीपी बाय 2 इस इक्वेशन से, ओके सो वीजीएस बाय वीजीएस इक्वल टू 0.33 वीपी, मतलब अगर 6 है तो 1.2, ओके तो अगर यहाँ पे करंट आईडी एसएस बाय 2 है, दैट विल बी क्लोज टू 2 वोल्ट्स हियर दिस वे, ओके सिमिलरली इफ वीजीएस इक्वल टू 3 वोल्ट्स तो ये 3 वोल्ट्स के करीब ये जो आपका करंट आएगा दैट विल बी आईडी एसएस बाय 4। बताया था मैंने इसको क्यों बोलते हैं हम लोग ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, क्योंकि डायरेक्ट डेटा हम लोग यहां से ट्रांसफर कर सकते हैं, ओके सो दिस इज योर डिप्लेशन टाइप ऑफ मॉस्फेट, ओके नाउ वी विल सी। हां सर, यहां पर ब्रेकडाउन रीजन नहीं होगा? ब्रेकडाउन कहां पे हो? ब्रेकडाउन तो होता ही है, वो जैसे वीडीएस में होता है आगे बढ़ाने से, वो तो यहां हो गए जेपेट की तरह होगा ना? हां जैसे ट्राइवोर्ड डाइवोर्ड डाइवोर्ड ट्राइवोर्ड वो था टेट्रावर्ड, इसमें क्या होता है जेफेट में भी क्या इनपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है, हम लोग आईजी इक्वल टू 0 लेते हैं, ठीक है, इसमें भी आपने एक सिलिकॉन डाइऑक्साइड लेयर और जोड़ दिया तो इसका इसका इंपीडेंस और जेफेट से ज्यादा हो गया, वैसे भी हाई होता है जेफेट का, होता है मॉस्फेट का भी उससे भी ज्यादा हो जाता है, ठीक है, तो ये डिफरेंस है, इनपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई हो जाता है। नाउ वी विल सी एनहांसमेंट टाइप ऑफ मॉस्फेट, ओके तो एक्चुअली देखो जो डी मॉस्फेट है उसमें दोनों रीजन है, उसमें डिप्लेशन मोड भी है, डिप्लेशन रीजन भी है और एनहांसमेंट रीजन भी है, पर नाम उसको दे दिया है डिप्लेशन मॉस्फेट, ओके हालांकि उसके अंदर दोनों ही है, और जो एनहांसमेंट टाइप ऑफ है उसमें खाली एक ही मोड होता है, इसलिए उसको उसको पर्टिकुलर नाम दे दिया एनहांसमेंट मोड टाइप ऑफ मॉस्फेट, ई मॉस्फेट, ओके सो नाउ इफ आई सी द कंस्ट्रक्शन ऑफ ई मॉस्फेट, ओके सो ई मॉस्फेट इज सेम लाइक डी मॉस्फेट, ओके हियर यू हैव वन चैनल, ओके सर ई मॉस्फेट मतलब एनहांसमेंट मॉस्फेट, अच्छा अच्छा ओके सर, ओके सो यू हैव दिस पी टाइप ऑफ रीजन, ओके एंड यू हैव हियर एन रीजंस जिससे पहले था एन रीजन, ओके देन यू हैव दिस सिलिकॉन डाइऑक्साइड लेयर, ओके हियर यू हैव ओमिक कॉन्टेक्ट्स, ओके दिस इज योर सिलिकॉन डाइऑक्साइड एंड यू हैव हियर गेट, सो दिस इज योर गेट, दिस इज योर सोर्स एंड दिस इज योर ड्रेन, ओके नाउ इसमें डिफरेंस क्या है, हियर नाउ वी डोंट हैव एनी चैनल, ओके सो चैनल नहीं है तो फिर कनेक्टिविटी तो कनेक्ट कैसे करेगा, और चैनल ही नहीं है, ओके सपोज करेगा, सो इन सो नाउ सपोज इफ यू अप्लाइंग नाउ अगेन वीडीडी, सो वीडीडी इज प्लस माइनस, ओके दिस इज योर सोर्स ग्राउंडेड, ओके नाउ इफ आई एम नॉट अप्लाइंग एनीथिंग सो दिस पी दिस इज पी टाइप दिस एन टाइप, नाउ दिस इज पीएन जंक्शन, ये नाउ इट पीएन जंक्शन फॉर्म, वो भी रिवर्स बायस में है, ठीक है भी यहां से यहां तो करंट जाएगा नहीं ना, अब तो ये पीएन जंक्शन है, सो बिकॉज देयर इज अ नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ चैनल, ओके सो व्हेन यू अप्लाई वीजी इक्वल टू 0, व्हेन यू अप्लाई वीजी इक्वल टू 0 देयर विल बी नो करंट, ओके बट स्लोली स्लोली इफ यू ट्राई टू इंक्रीज वीजी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव होगा तब क्या होगा, इफ आई अप्लाई वीजी इक्वल टू 1 वीजी इक्वल टू 2 वोल्ट वीजी इक्वल टू 3 वोल्ट तब क्या होगा, so VG 0 मतलब voltage is ground grounded, हाँ VG equal to 0 मतलब, हाँ भी अगर VG 0 है तो यहाँ पे channel है ही नहीं, अगर VG को मैंने positive लगा दिया तो क्या होगा, ये क्या करेगा, यहाँ से electron pull करेगा सर, yes sir
यहाँ से इलेक्ट्रॉन पुल करेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन बढ़ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन बढ़ जाएगा, बिकॉज यहाँ पे हियर इज पॉजिटिव, दिस इज माई इंसुलेटर, ओके इंसुलेटर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक थिन चैनल क्रिएट हो जाएगा, ओके एंड जैसे जैसे वोल्टेज को बढ़ाते जाएंगे ये चैनल का स्ट्रेंथ बढ़ता जाएगा यहाँ से, और हमारा हमारा जो चैनल है वो कनेक्ट करना शुरू कर देगा, दैट मीन्स वी जी इक्वल टू पॉजिटिव वैल्यूज, ओके मेरा करंट बढ़ेगा। तो इसका ग्राफ थोड़ा डिफरेंट है जो हम अभी तक करके आ रहे हैं, ठीक है, अभी तक तो क्या करके आ रहे थे हम लोग कि हमारा वी जी माइनस करने से करंट कम हो रहा था, और अभी के उल्टा है, नाउ इट विल इंक्रीज इफ यू आर इंक्रीजिंग VDS। सर इसमें आपने कहा कि VG1 करने से ये इलेक्ट्रॉन पुल होगा, हाँ, तो डिप्लीशन लेयर बनेगा, डिप्लीशन लेयर का बन रहा है, ले रिकॉम्बिनेशन होगा सर, अभी यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन का, यहाँ का एन रीजन है ही नहीं यहाँ पर, ये तो पूरा पी रीजन ही था, ये पूरा पी रीजन है, ओके सर, इलेक्ट्रॉन पुल हो गया तो इंसुलेटर प्लस में है ना, इलेक्ट्रॉन्स पुल हो गए तो माइनस चार्ज, माइनस चार्ज यहाँ पे आ गया है, तो अभी क्या यहाँ पर करंट था ही नहीं पहले, अब करंट एनहांस हो गया, ओके अच्छा मतलब करंट बढ़ गया, इसलिए इसको एनहांसमेंट रीजन बोल देते हैं अभी, ओके अच्छा अच्छा, तो नाउ इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा हो जाएगी ना, हाँ इलेक्ट्रॉन संख्या कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा हो गया दैट मीन्स वहाँ पे क्या होगा, चैनल का कनेक्टिविटी बढ़ गया, ओके आपको कंडक्ट करने के लिए मिनिमम वोल्टेज चाहिए, दैट इज कॉल्ड वी जी एस इक्वल टू वी गामा, ओके इसको बोलते हैं 3 वोल्ट वोल्टेज, मतलब एक मिनिमम गेट वोल्टेज चाहिए आपको कंडक्ट करने के लिए, सो दैट सपोज वी जी एस इक्वल टू 2 वोल्ट है, तो 2 वोल्ट पे आपको ऑलमोस्ट 0 करंट मिलेगा, क्योंकि इतना तो चाहिए स्टार्ट करने के लिए, उसके बाद जैसे आप बढ़ाओगे 3 वोल्ट वी जी एस इक्वल टू 4 वोल्ट वी जी एस इक्वल टू 5 वोल्ट वी जी एस इक्वल टू 6 वोल्ट VGS इक्वल टू 7 वोल्ट, तो आपका क्या होगा, करंट आपका बढ़ता जाएगा, आईडी आपका बढ़ता जाएगा, ओके अब यहाँ पर क्या है, अगर इसके ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स को ड्रॉ करें हम लोग, दैट इज डिफरेंट देन व्हाट वी आर डूइंग सो फार फॉर फैट्स JFET एंड डिप्लेशन MOSFET, ओके सो नाउ व्हाट विल हैपन इफ आई ड्रॉ ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स आईडी इन मिली एम्पियर वर्सेस VGS, आपकी VGS क्या है, पॉजिटिव है, डिप्लेशन में JFET में VGS नेगेटिव था, ओके एन चैनल के लिए, अभी एन चैनल के लिए पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है तो क्या होगा, देयर इज अ सर्टेन वोल्टेज कॉल्ड V गामा, V थ्रेशोल्ड, उससे पहले करंट 0 है, और उसके बाद में क्या होगा, आपका करंट बढ़ना शुरू हो जाएगा, दिस इज द ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर एनहांसमेंट टाइप ऑफ MOSFET। सर ये वो फिर से एक्सप्लेन कर देते हैं, भाई मैंने बोला कि जब तक आप वीजी 0 है, जब तक आप वीजी का कोई वैल्यू लगाते नहीं हो, yes, okay, if, तो आपको करंट आपको मिलेगा ही नहीं, आईडी आपको चैनल ही नहीं है, नाउ जैसे जैसे देयर इज अ पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ वीजी, ओके वेयर कनेक्ट स्टार्ट्स, ओके दिस इज कॉल्ड थ्रेशोल्ड, ओके थ्रेशोल्ड गेट वोल्टेज, थ्रेशोल्ड गेट टू सोर्स वोल्टेज और गेट वोल्टेज, ये okay, तो sir. ये रिक्वायर है, ओके And if I draw the IV characteristic का relation क्या है, so the relation between current, okay, the relation between ID and VGS, okay, relation between ID and VGS is given by K VGS minus V gamma, okay, कई लोग threshold के लिए T लिख लेते हैं, T और gamma square, so these are the relation, they are non-linear relation between VGS and ID, okay, so यहाँ पर क्या है, enhancement type of mode के लिए chocolate equation valid नहीं होगी, ये वाला equation आपका transfer characteristics को explain करने के लिए you have to use this equation, okay, so this is your K है, हाँ K is the constant,
okay? So K is a constant. That means if you want to make this device on, okay? So K is what? So your K is, okay? If you want to make your current on, ID on, okay? Then this your VGS, this should be also on. Okay, this is V gamma. On ka matlab hai ki aapka jo threshold se zyada hona chahiye. Then this on. So this, so K can be calculated by this equation, okay? And K ko kuch naam diya hai kya? K ko kuch naam nahi diya, okay? K koi constant hai ki wo constant hai, device ke liye constant hai. Okay, so jaise K is a constant and this depends on construction of device. सर ये आईडी ऑन का मतलब क्या है सर? आईडी ऑन का मतलब है जिस पे करंट शुरू हो जाए. ओके ओके सर. ओके वीजीएस ऑन मतलब इस वी अगर वीजीएस इज ग्रेटर देन वी गामा तो वीजीएस ऑन है. ओके सर. फिर हर ऑन पे हर आपको करंट मिलेगा. सो दिस कांस्टेंट डिपेंड ऑन कंस्ट्रक्शन. ये वी गामा वही है ना क्या नाम था जो वो होता है क्या थ्रेशोल्ड? नहीं नहीं हां वो कट ऑफ जैसे डायोड में लिखते हो बीट जैसे वो इशू करते हो उसी टाइप का कौन है तो यहां पे तो सर बदल रहा है ना वी कट ऑफ मतलब बदलेगा या वही रहेगा सर? वी वी का वी वी कट ऑफ तो सेम ही है. वी कट ऑफ तो सेम ही है. ओके ये चेंज होगा. ये वीडियो सब चेंज कर रहे हैं ना हम लोग. वीडियो सेंड कर रहे हैं तो इस वीडियो पे ये आईडी है, ये वीडियो से ये आईडी है, ये सब वीडियोस ऑन है. वीडियोस ऑन की वैल्यू, वीडियोस ऑन का मतलब इससे ज्यादा वैल्यू. ठीक है तो सर ये जो वी कट ऑफ वहां होता था सर सिलिकॉन जैसे मटेरियल यूज करते थे वही वाला होगा मतलब कि चेंज होगा? अब इसका वैल्यू इसमें देने रखा है बट नहीं वो तो बिल्ट इन वोल्टेज था. ओके यहां पे भी शायद ये डिवाइस पे डिपेंड करेगा कि कितना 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 वोल्टेज है जिस पे ये ऑन होगा. जैसे अभी मैंने बताया था ना जैसे VGS इक्वल टू 2 है. ठीक है तो किसी के लिए कुछ और भी हो सकता है. ऐसा फिक्स कांस्टेंट नहीं है. डिवाइस पर डिवाइस के कंस्ट्रक्शन पर डिपेंड है. ओके so now this is was your p type or this was your depletion MOSFET. now symbol kaise likhenge? symbol important hai. so if I want to draw symbols, okay. so first we'll see symbol of depletion type of MOSFET, okay, and then we'll see for enhancement type of MOSFET. so symbol ko yaad rakhna zaruri hai. so if you write the symbol for depletion MOSFET, okay, the symbol for, so this is given like this. so I have this diode, okay, here we have gate. so I told you in the beginning we have four, okay, we have four terminals SS. so this is your become drain, okay, this become your source, okay. so this is n channel. एन चैनल तो ये SS क्या है सर? SS सिलिकॉन सबस्ट्रेट. अच्छा दिस इज एन चैनल डी मॉस्फेट. ओके एन चैनल डी मॉस्फेट डिप्लेशन टाइप ऑफ मॉस्फेट. ओके एंड आई टोल्ड यू कि सम टाइम क्या होता है कि ये जो आपका SS है ये इंटरनली ग्राउंडेड होता है. इन दैट केस यू कैन ऑल्सो ड्रॉ दिस सिंबल एज this is drain. okay this is your source, this is your gate. okay and now what you can do instead of this is okay so this is correct. this is sorry kuch mistake ho gaya draw karne mein. bada mistake hai draw karne mein. okay so this is your source. And this is not a drain. okay, for draw करने mistake हुआ है. this is your drain. ये symbol है इसका. okay. now what we'll do if they are short. okay. then what we can do this as this. ये कैसे चलेगा? n channel है p channel है? बता रहा. okay. this is your gate. this is your d. this is your source. okay. now what you can do, you can put one line here from here to here. you can put one line here. to jo yahan se extra terminal likhe aa rahe the us terminal ko yahi se likhe aa gaye. so this is also n channel d mosfet.
ये सर दूसरा तरीका है रिप्रेजेंट करने का। हाँ रिप्रेजेंट करने का, अगर वो इंटरनली कनेक्टेड है ग्राउंडेड है तो वो डायरेक्टली मैंने इसको यहाँ से उठा के इसमें कनेक्ट कर दिया सोर्स में, ठीक है। तो दे बोथ आर सिंबल फॉर एन चैनल डी मॉसफेट, ओके। अब इसके अंदर करंट की डायरेक्शन अंदर क्यों जा रही है बताओ, अब इसमें एन चैनल में करंट डायरेक्शन अंदर क्यों जा रहा है, कब बताया था मैंने जे फेट में डायरेक्शन कैसे निकालते हैं। अगर आपका एन, P2N फॉरवर्ड बायस में हाँ तो करेंगे। ये पी रीजन है और यहाँ आपका एन चैनल है, ठीक है। अगर मैं इसको फॉरवर्ड बायस करूँ तो करंट कैसे जाएगा, P2N, ओके। सो दैट्स व्हाई अंदर की तरफ, दिस इज डायरेक्शन इनसाइड, यहाँ पे एन चैनल है, दिस इज एन चैनल, ओके। यहाँ एन रीजन है, दिस एन चैनल है, दिस पी रीजन है, तो फॉरवर्ड बायस करने से करंट अंदर की जाएगा, दैट्स व्हाई इट्स इनसाइड, ओके। सिमिलरली जो पी चैनल है उसका इसका जस्ट रिवर्स हो जाएगा, सो इफ यू वांट टू डू पी चैनल, ओके। सो पी चैनल में क्या हो जाएगा, ये सेम हो जाएगा, खाली डायरेक्शन क्या हो करंट जाएगा, बाहर की डायरेक्शन तरफ हो जाएगा। बाहर की तरफ हो जाएगा, ओके। ये डायरेक्शन बाहर की तरफ हो जाएगा एंड दिस विल बिकम नाउ योर पी चैनल डी मॉस्फेट, ओके। नाउ कंस्ट्रक्शन ऑफ एनहांसमेंट मॉस्फेट, ओके। सो एनहांसमेंट मॉस्फेट आई वांट टू डिस्कस समथिंग मोर, टाइम है क्या भी है। सो फॉर एनहांसमेंट मॉस्फेट, ओके, एन चैनल पी चैनल, ओके, यू कैन ड्रॉ द करेक्टरिस्टिक्स। अब ये बहुत सारे डिवाइसेस हैं, सबको याद रखना मुश्किल हो जाता है, ओके। दिस इज योर गेट, दिस इज योर ड्रेन, दिस इज योर सोर्स, ओके, एंड यू हैव दिस इज एस एस, ओके, दिस इज एन चैनल, ओके। एंड यू कैन सिमिलरली राइट, इफ यू वॉन्ट टू शॉर्ट इस, एंड दिस इज योर गेट, गेट, सो दिस इज सोर्स, दिस इज योर ड्रेन, ओके, एंड जस्ट कनेक्ट दिस वन लाइक दिस इन साइड, सो दिस इज योर एन चैनल, बोथ आर एन चैनल, एनहांसमेंट ई मॉस्फेट एंड ई मॉस्फेट, ओके। सिमिलरली उसका उल्टा हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, ओके। इफ यू वॉन्ट टू डू पी चैनल, उसको उल्टा कर दो बस। सर मॉस्फेट इसके पहले वाला भी तो सेम ही था, ऐसे ही तो था। अच्छा ऐसा ऐसा कहा था, उसमें गैप कहाँ था, इसमें गैप इसमें नहीं इसमें था। इसमें गैप है ना, अच्छा ठीक है। सर, सो दिस इज एन चैनल एंड यू वांट टू मेक इट पी चैनल, ओके। तो इसको बाहर कर दो, इसको भी बाहर कर दो, दिस बिकम योर पी चैनल एनहांसमेंट मॉस्फेट, ओके। सो और एक्चुअली इसमें कुछ है तो नहीं बचा, ठीक है। सो हियर आई एम एंडिंग दिस मॉस्फेट, ओके। इसमें एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन आते नहीं है, हमको टाइम ज्यादा देना है ऑपरेशनल एम्पलीफायर में, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो सर आपकी आवाज चलेगी, सर आपकी आवाज चलेगी। सर आवाज चलेगी आपकी, आवाज चली गई सर। अरे सर को अभी कोई भी नहीं बोल आ रही रहा सर, है, आवाज चली गई है। मैसेज डाल दो सर को। आई हाँ अभी आ रही है आवाज, यस आइए सर, सर। ठीक हाँ हाँ ओके, ठीक है। तो कल से हम लोग ओपन शुरू करेंगे, ठीक है।
और ओके सर। एक हफ्ते तक, 1 से 10 दिन जितना भी रहेगा उसके ओपन पे मैक्सिमम हमको कमांड करना है, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन उसी पे आते हैं। आई एम स्टॉपिंग हियर। ओके ओके सर, थैंक यू सर। हाँ बोलो सर, ये जो एनहांसमेंट टाइप मॉस्फेट है सर, उसमें भी वो जो पिंच ऑफ वाला जो कॉन्सेप्ट है वो आएगा ना? हाँ वो तो आएगा ही, मतलब सैचुरेशन, सैचुरेशन आ रहा है तो पिंच ऑफ का कॉन्सेप्ट आएगा ही। वो भी यहाँ पे, वो भी साइड में ही जो एक ड्रेन है, यहाँ से ड्रेन आ रहा था वहीं पे वो भी ब्लॉक होगा। ठीक है, थैंक यू सर। थैंक यू सर। नहीं, इसमें एनहांसमेंट में तो क्या थ्री सोल्ड वाला कॉन्सेप्ट है ना? कहाँ गया वो सोतान? एनहांसमेंट में तो थ्री सोल्ड वाला कॉन्सेप्ट है, और थ्री सोल्ड वाला कॉन्सेप्ट है इसका मतलब बीपी वाला कॉन्सेप्ट आएगा कि नहीं आएगा, लेट मी चेक। ओके, और कल डिस्कस करते हैं। ओके, इसको पॉइंट को कि उसमें पिंच ऑफ कैसे होगा एनहांसमेंट टाइप में, मैंने भी देखा नहीं। सो उसमें भी तो होना चाहिए क्योंकि सैचुरेशन आ रहा है तो होना चाहिए। सो इफ आई अप्लाई वीजीएस समथिंग, आई एम गेटिंग सम करंट, देन व्हाई करंट इज गेटिंग सैचुरेट। ओके, सो वीडीएस तो लगा ही रहे हैं ना, उसमें भी वीडीएस तो लगा ही रहे हैं, तो वीडीएस लगाने से तो पिंच ऑफ हो गया होगा। ओके करेक्ट, चलो थैंक यू। थैंक यू सर।